क्या क्या। TSLVC 57 का सफल उत्थापन और इसके साथ प्रथम भारतीय सौर अंतरिक्ष यान निकल चुका है सूर्य के तेज से विज्ञान को प्रकाश। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया फॉर प्रोवाइडिंग अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी फॉर द सोलर एंड हेलियोफिजिक्स कम्युनिटी ऑफ द कंट्री। बोथ सोलर हेलियोफिजिक्स एज वेल एज एस्ट्रोनॉमी थ्राइव्स ऑन डेटा। मोर द डेटा यू हैव वी गेट मोर अंडरस्टैंडिंग अबाउट द सिस्टम। And Sun is our own star, our dearmost star. So understanding them is much more important for our everyday life. So this mission, Aditya, when it was conceived initially with a support from our Professor U.R. Rao, along with Dr. Srikumar and Professor G. Srinivasan, we made sure that we will have a unique data set which is not available from any other missions internationally. So the 7 payloads, what was conceived for this particular mission, will provide a unique set of data which is currently not available from any other missions, which will provide us new insight into the solar and heliophysics community in India, and provides some important aspects like the initiation of the coronal mass ejections, the speed at which it gets initiated, and some wave bands which are very important for the Earth ionospheric connections, like near ultraviolet band, and the high energy particles, which is high energy radiations as well as particles which is coming from the solar flares and coronal mass ejections. So these are the informations which would be available from this particular mission. First of all, let me tell you that Aditya L1 is a multi-wavelength, multi-instrument and multi-directional mission. Multi-wavelength because it works in X-rays, UV and visible. Multi-instrument because there are 7 experiments on board. And multi-directional because it looks not only in the sun direction but also around it. Now when the sun becomes angry, there are 2 types of process which happens. One is solar flares, that means electromagnetic radiation, which reaches the Earth in 8 minutes. But along with that, there is a mass which is also ejected out in form of plasma, and that can take about 2 to 4 days to reach the Earth. What we are looking for from the Aditya L1 mission is to see the impact of solar flares as well as coronal mass ejections as they come to the Earth. We have delivered the one of the major payloads on this mission. This is the visible emission line coronagraph. So if you actually look at the words used in it, it is visible because it is seeing the sun in the visible wavelength. Emission line, so what is it detecting? It is the emission line of certain elements. Because the corona is hot, the emission which you get is in the terms of it's not absorbing the light which is coming from the sun, but it's already hot, so it is coming down by emitting lines. So we are tracking these lines using what? A coronagraph. Now, what is a coronagraph? This instrument makes a total solar eclipse all the time within the instrument. So you are looking at the sun all the time, 24/7, through using this mission. और आदित्य L1 की लॉन्चिंग हो गई है, मुल्क भर में खुशी का माहौल है। आदित्य L1 की लॉन्चिंग पर CRPF जवानों ने खुशी जताई है। भाग लेकर अपनी जानकारी पर है और आकर्षक नगद राशि www.mygov.in/chandra। चंद्रयान 3 की सफलता के बाद एक और सफलता, आज भारत ने आदित्य L1 लॉन्च करके एक सोलर मिशन शुरू किया है। पहला सोलर मिशन है भारत का, जैसा कि देश के 140 करोड़ आवाम इस दिन के इंतजार में थे और उन्हें ये उम्मीद है कि ये मिशन कामयाब होना चाहिए। उसके साथ साथ जो हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, जो कि देश की आंतरिक सुरक्षा का काम अंजाम देते हैं, वो लगातार इस मिशन की कामयाबी के लिए दुआ करते हैं। और आज हमने देखा कि ये जो जवान है यहाँ पर हाथों में तिरंगा लहराए, ये बिल्कुल साक्षी बने उस महत्वपूर्ण पल का जब
ये सैटेलाइट लॉन्च किया गया है, उन्हें पूरी उम्मीद है, आशा है कि ये जो मिशन है भारत का, जैसे चंद्रयान 3 का मिशन कामयाब हुआ था, ये मिशन भी आगे कामयाब होगा। हम कुछ लोगों से यहाँ बात करेंगे, जवानों से बात करेंगे, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरह का उत्साह है। आपने जो देखा जो लॉन्चिंग हुई, तो किस जो ये लॉन्चिंग आपने देखी, किस तरह का आपका जो उत्साह है, क्या लगता है कितनी बड़ी कामयाबी है भारत? सर, आज भारत के लिए बहुत खुशी का माहौल है। नासा ने आदित्य L1 का लॉन्च किया है, ये भारत में बहुत खुशी का माहौल पैदा करेगा। ऊपर सूर्य पर जाने के बाद में जैसे चांद 3 को लॉन्च किया था, वैसे ये चांद पे जो नए नए उपकरण मिले हैं, नए नए संसाधन वैज्ञानिकों को जो शोध मिले हैं, वैसे ही सूर्य पर जाने के बाद मिलेगा। इनका ये पूरा विश्वास है कि जैसे चंद्रयान 3 से लगातार वहाँ से इमेजेस मिल रही हैं, और भारत का जो लक्ष्य है कि जो जितना भी जो यूनिवर्स है, यूनिवर्स में किस तरह की क्रियाएं हो रही हैं, किस तरह के वहाँ पर उसका असर धरती पे क्या पड़ रहा है, उन्हें पूरी आशा है कि यहाँ ये जो मिशन लॉन्च किया गया है, इसके भी कुछ अच्छे ही नतीजे सामने आएंगे। जो वैज्ञानिक हैं उन्हें वो ऐसी तस्वीरें वहाँ से लेके आएंगे जिससे जो ऐसी इंफॉर्मेशन मिलेगी जिससे भारत आगे बढ़ सकता विज्ञान के क्षेत्र में। सर, आपसे ये जानना चाहेंगे, आज आप साक्षी बने हैं, कितना बड़ा दिन है और क्या कुछ कहेंगे आप? हम ये कहना चाहेंगे, जिस तरह से हमारे भारत के वैज्ञानिक इसरो के जितने भी वैज्ञानिक हैं, ये सब विश्व में अपना नाम ऊंचा कर रहे हैं। चंद्रयान की सफलता के बाद हमारा ये भारत देश लक्ष्य पर है कि हम सूर्य ही नहीं सभी ग्रहों पर पहुंच करके वहां के भौगोलिक स्थिति के बारे में, वहां के कण कण के बारे में जानकारी लेकर के विश्व को हम इस ज्ञान को जो है बताएंगे कि वहां के हर कण कण में क्या छिपा है, हर राज्य में क्या छिपा है, ताकि उसके वहां पर क्या हमारी जो है उस हवा में क्या है, उस आयनोस्फीयर में क्या है, और वहां कितने सौर के कितनी पावर है, उस सौर से हम जो है उस सौर ऊर्जा से हम यहां पर हर क्षेत्र में कितना उपयोग कर सकते हैं, इसके बारे में बहुत आशाएं जगी हुई हैं, और सबकी निगाहें पूरे विश्व की निगाहें भारत पर टिकी हुई हैं। इसे भारत ने सफलता चंद्रयान पर किया और अपना डंका बजा दे विश्वमंडल पर, इसी तरह से आज सूर्य पर अपना जो है झंडा गाड़ करके पहुंच करके वो पूरे विश्व को बताएगा कि देखिए हम वहां पहुंच करके अब सूर्य से कितनी हमको ऊर्जा मिल रही है, ऊर्जा किस क्षेत्र हम लगा रहे हैं, तो सब विश्व की निगाह इस पर टिकी हुई है। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ जितने भी जो CRPF के पर्सनल हैं, चाहे वो ऑफिसर्स हैं चाहे वो जवान हैं, लगातार वो यही कह रहे हैं कि भारत ने जिस तरह से उन्नति की है इस क्षेत्र में, आगे भी ये मिशन उसका जारी रहेगा। कुछ और भी ऑफिसर्स यहाँ हैं CRPF के। सर, आपसे ये जानना चाहेंगे कि जिस तरह का ये मिशन है, कितना बड़ा मिशन है और कितनी बड़ी सफलता है भारत के लिए? ये चंद्रयान 3 के बाद भारत के लिए आदित्य L1 बहुत ही बड़ा मिशन है। ये बहुत बड़ी सफलता है, भारत देश के लिए नहीं पूरे विश्व के लिए यह सफलता का विषय है और भारत के लिए गौरव का विषय है। आने वाले समय में हमें पूरे सौर्यमंडल से लेके हमारा जो चंद्रयान से लेके हमारा आदित्य L1 पूरा सूर्य के बारे में जानकारी देगा। इससे हमें पूरे विश्व के बारे में जानकारी मिलेगी कि किस क्षेत्र में कितनी गर्मी होगी, किस क्षेत्र में बरसात होने की संभावना होगी। मेडिकल साइंस में इससे हमें फायदा मिलेगा और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जिसके बारे में कि बड़े बड़े जो डॉक्टर्स हैं साइंटिस्ट हैं इसमें खोजबीन कर पाएंगे, अपनी रिसर्च पूरी कर पाएंगे और इससे देश हमारा तरक्की करेगा। देश ही नहीं पूरा विश्व में हिंदुस्तान से जो है आपकी वैज्ञानिक नीतियाँ, आपके जो है पूरा जिस तरह से इंजीनियर्स डॉक्टर्स जो रिसर्च करते हैं वो हिंदुस्तान में से मदद लेंगे। तो ये जो मिशन है, मैं आपको बता दें कि ये मिशन जो है, ये जो आज लॉन्च किया गया है आदित्य L1 को 15 लाख किलोमीटर की दूरी तय करनी है और इसमें 125 से 127 दिन लग सकते हैं। लेकिन यहाँ जो लोग हमारे साथ हैं, जैसा कि आपने सुना, ये सब ये कामना करते हैं कि ये मिशन कामयाब हो जाए और जहाँ देश के 140 करोड़ आवाम ये प्रार्थना कर रहे हैं जैसे चंद्रयान 3 कामयाब हुआ था, वैसे ही आदित्य L1 भी कामयाब हो जाए। सुरक्षा बल के ये जवान भी लगातार खुशी मना रहे हैं और इसी कामना के साथ आगे बढ़ रहे हैं कि ये मिशन भी कामयाब होगा। वीडियो जर्नलिस्ट साहिबा भट्ट के साथ मनोज कौल, News 18 जम्मू।
और उधमपुर में सीआरपीएफ के 187 बटालियन के अफसरों और जवानों ने आदित्य एल1 सैटेलाइट की कामयाब लॉन्चिंग का जश्न मनाया। कमांडेंट 187 बटालियन एमडी सरजीत ने कहा कि ये एक तारीखी दिन है और हमने इस दिन को शानदार तरीके से मनाया। इन्होंने मजीद कहा कि इस तारीखी दिन पर जवानों में मिठाइयां तकसीम की गई। भारत की इस कामयाबी और तरक्की से हम सबको फख्र महसूस हो रहा है। हमने इसी तरह सेलिब्रेट किया कि ये एक बहुत बड़ा हमारे भारत के इतिहास में एक आज का दिन सुनहरे अक्षरों में लिखा जाएगा कि जब हम सूरज को हम फतह करने निकले हुए, सूरज से जो किरणें निकलने वाली हैं निकलती हैं उनको स्टडी करने के लिए आदित्य L1 थोड़ी लॉन्च हुआ है और ये लैग्रांज पॉइंट 1 नंबर तक जाएगा और ये 4 महीनों के सफ़र में वहाँ जाके स्थापित होने के बाद बहुत से डाटा हमारे पास भेजेगा जिसकी स्टडी करके हमारा देश बहुत ही आगे बढ़ेगा। और हम एज देश के सैनिक होने के नाते, CRPF के कार्मिक होने के नाते पूरा बल, हमारा पूरी वाहिनी बहुत खुश है, बहुत उत्साहित है और उम्मीद करते हैं इसी तरह कि इसी तरह इसरो और आगे बढ़ के और काम करे और देश का नाम रोशन करे। और खलाई मिशन इसरो यानी इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के खालिक विक्रम साराभाई ने अपने रिसर्च सियाहती मकाम गुलमर्ग में सतह समंदर से 13,000 फीट की बुलंदी पर वाकई अफरवट की चोटी पर मुकम्मल की थी और इसके बाद गुलमर्ग पे ही एक साइंसी लेबोरेटरी का संग बुनियाद रखा गया। ये दुनिया की वाहिद ऐसी लेबोरेटरी है जो इस कदर बुलंदी पर वाकई है, जहां आज पूरा मुल्क चंद्रयान मिशन के कामयाब तजुर्बे की खुशी मना रहा है और इस चंद्रयान में रोबोट गाड़ी का नाम भी विक्रम रखा गया। गुलमर्ग में सैर व तफरी की गरज से आए हुए सयाहों ने यह जानकर खुशी का इजहार किया। अफरवट नाबिक चोटी पर अमरीका से आए हुए सयाहों के साथ खास बातचीत की हमारे नुमाइंदे मुनीर हुसैन हुर्रा ने। न्यूज 18 में आपका खैर मकदम, मैं हूं मुनीर हुसैन हुर्रा। जैसा कि आपने देखा है कि चंद दिन पहले जो चंद्रयान 3 मिशन कामयाब तजुर्बा रहा है और उन्होंने चांद पे लैंडिंग की है तो काफ़ी सारे लोग जो हैं, यानी पूरा देश जो है वो खुशी से फूले नहीं समा रहे हैं। और इसी सिलसिले में हमारे साथ कुछ लोग हैं, ये इंडियन हैं मगर ये अमेरिका में रह रहे हैं, खुद साइंस के साथ वाबस्ता रहे हैं और इनकी खुशी है आज। और क्योंकि चंद्रयान की अगर हम बात करें, क्योंकि इसरो के जो फाउंडर है जो विक्रम साराभाई है, उन्होंने इसी अफरवट पीक पे उन्होंने अपनी रिसर्च की है। और आप बताएं, क्योंकि आज जो विक्रम साराभाई उन्होंने रिसर्च यहां पे की है, कितनी खुशी हुई? तो उन्होंने रिसर्च यहां पे की है इसी गुलमर्ग के अफरवट पीक पे, क्या कहें? हम बहुत प्राउड फील करते हैं कि इंडिया ने ये चंद्रयान का सक्सेसफुल मिशन किया। लेकिन जब मैं यहां आया तो मेरे को मालूम नहीं था कि विक्रम साराभाई ने यहां कॉस्मिक रे पे रिसर्च की हुई थी और उनकी लेबोरेटरी यहां है। तो मैं ये बोलूँगा कि सबको यहाँ आना चाहिए। ये जगह ऐसी है जहाँ हम खड़े रह के प्राउड हो सकते हैं एज ए इंडियन, बिकॉज यहाँ कॉस्मिक रे की शुरुआत हुई थी और विक्रम साराभाई इज़ द फाउंडर। तो हाँ, यहाँ आना चाहिए और सब प्राउड करेंगे। आई एम वेरी प्राउड दैट आई एम स्टैंडिंग एट द स्पॉट वेर ही केम एंड डिड हिज रिसर्च ऑन द माउंटेन। साइंस अमेरिका में किस फील्ड में आप काम कर रहे थे? मैंने न्यूक्लियर फिजिक्स किया था, फिर मैं मेडिकल फिजिक्स किया, तो मैं रेडिएशन ऑन्कोलॉजी और इमेजिंग में काम करता था। मैंने 54 इयर्स काम किया और पिछले साल ही मैंने रिटायरमेंट लिया है। बहुत नसीब वाला हूँ कि मेरे को यहाँ आना मिला और मेरे को मालूम पड़ा कि विक्रम साराभाई ने यहाँ रिसर्च की थी। तो इट्स अ प्राउड मोमेंट कि यू आर स्टैंडिंग ऑन ग्राउंड जीरो। देखिए कितनी खुशी हुई आज आपको। ये तो बहुत ही खुशी की बात है हमारे देश के लिए। और दूसरी बात ये है कि अवेयरनेस होनी चाहिए, जैसे आपने बताया हमें मालूम नहीं था। तो यहाँ के गाइड वगैरह को ये चीज़ जाननी चाहिए और उन्हें सारे लोगों को बताना चाहिए। ये मुझे लैकिंग लगा कि ये बात हमें क्यों नहीं मालूम थी, आपने मिलते तो हमें मालूम नहीं। बिल्कुल, तो ये बात मेरे दिल में ये आता है कि इन लोगों को पता होना चाहिए और इन लोगों ने सबको बताना चाहिए। जी आप अपनी व्यूज बताएं, क्या कहेंगे आप उस हवाले से जो विक्रम साराभाई ने यहाँ पे रिसर्च की है? आई एम सो हैप्पी, आई एम गुजराती एंड ही इज अ गुजराती एंड आई एम ग्लैड ही डिड इट। सो आई एम प्राउड बीइंग अ गुजराती पर्सन एंड ही डिड एंड आई एम प्राउड ऑफ बीइंग अ गुजराती एंड ओ माय गॉड। मैं न्यूज 18 को बता देता हूँ, इतने अच्छे आदमी है, इन्होंने हमें ये विक्रम साराभाई का रिसर्च का बताया। अगर हमको ये नहीं बताते तो हमको मालूम ही नहीं पड़ता। सो आई एम वेरी प्राउड टू एसोसिएट विथ यू आर अ जेंटलमैन एंड अ स्कॉलर।
I am so happy that I met you, and I am so proud where I'm standing right now. कश्मीर जिंदाबाद। थैंक यू, थैंक यू सर। तो नाज़रीन आपने सुना है कि किस तरह उन्होंने कहा कि उन्हें खुशी है, आज उन्हें इंतहाई मसरत हुई है कि ये जानकर, और हमें आगे बढ़ना चाहे और इस तरह आगे रिसर्च करनी चाहे। न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर के लिए मैं अफरवत गुलमर्ग से मुनीर हुसैन हुर्रा। और जम्मू पठानकोट राष्ट्रीय राजमार्ग पर साबा के सरोवर से टोल प्लाजा हटाए जाने की मांग को लेकर साबा मुख्य चौक में भूख हड़ताल पर बैठे लोगों ने अपनी भूख हड़ताल को स्थगित कर दिया है। भूख हड़ताल पर बैठे सदस्यों की आज जम्मू में डिवीजनल कमिश्नर जम्मू से बैठक हुई थी, जिसके बाद साबा में पहुंचकर उन्होंने अपनी भूख हड़ताल खत्म कर दी। सदस्यों ने बताया कि जम्मू कश्मीर के प्रशासनिक अधिकारियों के साथ हुई बैठक में उन्हें 7 दिन का समय दिया गया है कि टोल प्लाजा को लेकर मामला हल किया जाएगा। उन्होंने कहा कि अगर 7 दिन में यह मामला हल नहीं हुआ तो फिर वो प्रदर्शन का रास्ता अपनाएंगे। डीसी साहब अभिषेक शर्मा और एसएसपी साहब बेनाम तोष भी इस मौके पर मौजूद थे। ट्रांसपोर्ट जो हमारी जेएनके ट्रांसपोर्ट की यूनियन है, उनका चक्का जाम था, तो 2 बजे के करीब उनकी जो हड़ताल है वो समाप्त हो गई। तो डिब काम साहब से उनकी कोई फैसला हुआ या डिसीजन हुआ जिसके दौरान उन्होंने अपनी हड़ताल जो है वो पेंडिंग कर ली या उठा ली? कहने को यही आता है कि 5 दिन का टाइम उनको दिया है और 5 दिन के बाद उनका क्या रिएक्शन होता है, उसके बाद डीप काम साहब का मैसेज हमें आया, हमें 7 दिन की मोहलत ली उन्होंने हमसे कि 7 दिन के बाद जो है जो भी इसका डिसीजन है टोल प्लाजा का वो आपके हित में होगा। तो उसी दौरान हमारी जितने सांबा के हमारे साथी जहां अनशन पे बैठे थे, सांबा के लोग जिन्होंने इस एजिटेशन को सपोर्ट किया था, सब में बैठ के एक निर्णय लिया कि 7 दिन जो वेट करना है क्या फैसला होता है। तो उसके दौरान यही फैसला हुआ हमारा कि 7 दिन जो अपनी एजिटेशन है इसको हम डिले करते हैं, और अगर हमारे हित में फैसला हुआ या लोगों के हित में फैसला हुआ तो ये स्ट्राइक जो है दोबारा शुरू भी हो सकती है। आपने देखा कि पिछले कल हमने प्रयास किया, कुछ और संगठनों ने प्रयास किया, हमने अपने सांबा के मंच पे उनको लाया, और हमें ये कहने में गर्व भी हो रहा है कि सांबा का जो मंच है वो उसने एक सूत्रधार की भूमिका निभाई है। हमने इन 3-4 संगठनों को जोड़ा है, और जब इनका नेशनल हाईवे अथॉरिटी और डिवकॉम के साथ मीटिंग के बाद इन्होंने हमें इनविटेशन भेजा है, हमारे पास आए हैं अधिकारी, प्रशासनिक अधिकारी हमारे पास आए हैं, तो हमने आपस में चिंतन करने के बाद इसमें सिर्फ जो लोग अनशन पे बैठे थे इनके अलावा भी जो हमारी कोर कमेटी थी जिनका बहुत बैकअप था, काफ़ी लोग थे इसमें, कम से कम 50-60 लोगों की हमारी कमेटी बनी हुई थी जो हमें सपोर्ट भी कर रहे थे, दिन रात हमारे साथ चल रहे थे, उनके बीच में बैठक हुई और चिंतन हुआ कि हमको डिवकॉम साहब रमेश कुमार जी के साथ मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए। लास्ट में ये फैसला हुआ हमको मिलना चाहिए, हमको बात रखनी चाहिए, अपनी बात रखनी चाहिए, उनकी बात सुननी चाहिए। हम उनके पास गए, हमारे साथ SSP साहब, सांबा SSP, सांबा DC ये हमारे साथ थे, डिवकॉम हमारे साथ थे। तो जैसे प्रधान साहब ने बताया कि हमारे काफ़ी इश्यूज थे, ये संघर्ष ख़त्म नहीं हुआ है, संघर्ष आगे भी चलेंगे। आप कुछ भी ऐसा ना करें जिसमें डोगराओं की यूनिटी एकता में कमी आए। मैं इसी के साथ एक ही नारा लगाऊंगा, डोगरा एकता जिंदाबाद।
और जम्मू कश्मीर के बाद अब लद्दाख में भी स्मार्ट मीटर्स को लेकर एहतजाज का सिलसिला शुरू हो गया है। खलस्ती के बाशिंदों ने अपने गांव में स्मार्ट मीटर लगाने पर सख्त एतराज जताया है। नंबरदार और सरपंच की क्यादत में गांव वालों ने एहतजाज किया और स्मार्ट मीटर्स लगाने की इजाजत नहीं दी। लोगों ने कहा कि इन्हें स्मार्ट मीटर के बारे में इल्म नहीं है और महकमा पीडीडी ने इन्हें स्मार्ट मीटर्स की तनसीब के बारे में आगाह भी नहीं किया और मीटर को पुराने मीटर से तब्दील करना शुरू कर दिया। न्यूज 18 से बात करते हुए पीडीडी एईई स्टेंसिन टोलदार ने कहा कि दीगर कई गांव में स्मार्ट मीटर तब्दील कर दिए गए हैं और इन्हें कहीं से कोई शिकायत नहीं मिली है। उन्होंने मजीद कहा कि इससे गैर कानूनी कनेक्शन चेक करने में मदद मिलेगी और सारिफ अपने मोबाइल पर इस्तेमाल की निगरानी भी कर सकता है। जुले तेने दक्षांगा खालसे का नजीन चिकता है तेने खालसे ना देने तेरी स्मार्ट मीटर इंस्टॉलेशन का खां ऑब्जेक्शन चुस्तोक तेने ऑब्जेक्शन बची है चुस्तें ते का ना आता खालसे गोबा सा ऑब्जेक्शन होता है जिनले इंगता ये स्मार्ट मीटर का ऑब्जेक्शन चुस्तोक ची जिनसन जीवन जुले गुरुप ले समय संगा लता नेजरांग न्यूज 18 लाइन थुरी छे जिन नेजा का शॉर्ट टाइम गेंगे जा सियो ते कवरेज चोचस पलाले माझे खालसे आदिरिंग तेने स्मार्ट मीटर लगाय सोंगले चीफ एज देना देने आता डिपार्टमेंट ने छोक नचा गाचा अवेयरनेस कैंप जिंग मातांगले डिपार्टमेंट ने छोक नाची नाची गांव इन नहु का तेने सरपंच पांच तेने गाती रिप्रेजेंटेटिव मंगो क्याले तेने खो जैसे गाचा थूक से तेने गाचा स्मार्ट मीटर लगाए चेन तेजुक सी खो चांग मालोले अचानक यों से खो जमाना अचानक एक्सपोज तांस पर दीप गाचा विरोध चुस पिने स्मार्ट मीटर खिलाफ ले चमा ससंगा लता न्यूज 18 सनकान जिक्समो बलन गे सांगमा लंगाय खालसे पा सामे चोना थुजे छेजु चनेले दिरिंग नेजांग नेजांग आकन तुस पिंगसे लेनस कुचस पासकिन तपन थुजे छेयाले अचोले दसांगा दसे स्मार्ट मीटर स्कोले तोन सांगा दो जुचार सांगमा सांगला तंगाती लदाख स्पोल दा टुक माना बाकी जिक्सते नंबर छारे दुकाने युल जिगे नोखाला ले गाका गाता गाती आमांगुन सोनमा जुली फटिंग जोसे ना ही गाती खर्चा उन फिंका नहीं नोखले दक्षा दो जोख चलाक जिक स्मार्ट मीटर जोख से डेवलपमेंट छका नहीं दो जोख चलाक जिक ग्यागार गांग में ना मतांग गांजिक ग्यागार मुंबई दिल्ली मुंबई में ना मतांग गांजिक गाती दूर गोमा ना दंगोस पची रख दुष्पा गा समाज गाला तले यागार पारे दुख नहीं उनला थेजों संसों यना चीन चीन इंगाने चीन उसी में यांना गाती कौन सा लाल रोग यूज़ में यांना गाती यना गाती खाकुर पतिक यांग थोक यूज़ में लोग जैसे पसंद ते यांग थेजों चीज़ दे उस होया ले थेजों में इस पांग यांना गाती दक्षा खोने जुए चोला गाता योंगो मांग यूनी नो गाता यना सब्सिडी थोबे संग स्नान यना दक्षा यना दक्षा खोने युवा मल रख माने तुम जो चौक का बल्ब चीज तक त्यो रंग स्मार्ट मीटर तक से मेरे गोम्पा कम्युनिटी हालत में बो रंग खोने बल्ब सब चुट चुट चुक चेनो पावर ग्रिड चला सब्सिडी लजनाज फोर लजना खालसे पाखोर यूल मेदालाने गोबन गोमाने फाला यों जाले तेनाजे संगमे गोमा त्यो जुसपिन दक्षा गोबा साहब बोला चोला लड़ा गोमदो असल ले असल कर उसा साल दे तीन महीने तक जो जुकान बुझ जिस तरह से खालसे निवासियों के बीच में जो स्मार्ट मीटर को लेके कुछ ऑब्जेक्शन था उसी को जो सुलाने के लिए यहाँ पर हमारे साथ पीडीडी के एडब्ल्यू तोलदन साहब है तोलदन साहब गांव वाले के साथ मीटिंग किया तो गांव वाले का ये मेन शिकायत है कि उनको अवेयरनेस नहीं दिया गया स्मार्ट मीटर के बारे में आपको क्या कहना। हाँ जी स्मार्ट मीटर बेसिकली हमने लद्दाख में पूरा यूटी लद्दाख को स्मार्ट मीटर इम्प्लीमेंटेशन करने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ पावर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से डायरेक्शन आया है वो स्पेशल डेवलपमेंट पैकेज में ये इम्प्लीमेंट कर रहा है पूरे लद्दाख को। जबकि इसमें से हमें कारगिल में 1500 मीटर अभी लग चुके हैं और लेह डिस्ट्रिक्ट में भी 1600-1700 मीटर अभी तक लग चुके हैं। तो इनमें से सबसे पहले हमने आलची विलेज को सबसे पहले हमने चुना है। जो स्मार्ट मीटर से जो आपने जिक्र किया उसका बिल जनरेट करके आपने कंपैरिजन किया जो पुराने डिजिटल मीटर। हाँ पुराने मीटर के साथ हमने अभी कंपैरिजन किया है बिल्कुल आप सही बोल रहे हैं तो वो मीटर बिल्कुल सही चल रहा है इसमें कोई मीटर में कोई कंप्लेंट नहीं है। तो इसका मैं फायदा भी बताता हूँ इसमें फायदा ये है कि उसको अपने डे टू डे जो घर में अभी जो अभी लोड चल रहा है उसको अपने मोबाइल के जरिए अपने स्मार्टफोन के जरिए उसको मॉनिटर कर सकते है कि मेरे घर में 10 किलोवाट चल रहा है 5 किलोवाट चल रहा है या 2 किलोवाट चल रहा है। सपोज फॉर एग्जाम्पल मैं कहीं बाहर हूँ दिन में तो अभी मेरे घर में कोई लोड चला होगा कोई स्विच ऑन होगा मेरा कोई लाइट स्विच ऑन होगा फ्रिज स्विच ऑन होगा जो अननेसेसरी है दिन में नहीं चलना चाहिए जो टीवी स्विच ऑन होगा वो मुझे दिन में पता चल जाएगा कि मेरे घर में ये स्विच ऑन है। इसलिए इमीडिएटली हम घर में फोन करके हम बता सकते हैं कि ये अननेसेसरी यहाँ पे चल रहा है दिन में जो जबकि जरूरत नहीं है उसको हम बंद करो करके हम अपने घर वालों को बता सकते हैं। तो ये एक तो ये फायदा हुआ। सेकेंडली डिपार्टमेंट के लिए ये फायदा है कि
हमें अभी मीटर रीडिंग जो पुराना मीटर भी डिजिटल मीटर है, ये भी डिजिटल मीटर है, लेकिन फर्क है कि ये स्मार्ट है। स्मार्ट इन द सेंस कि ये कम्युनिकेट करते हैं, बात ये एसएमएस या मैसेज भेजते हैं हमें। सर आखिर में संक्षेप में, जो कनेक्टिविटी यहाँ लद्दाख में इश्यू रहता है, ये स्मार्ट मीटर फिर इस पे कैसे इस पे ऊपर इफेक्ट है? इसमें कम्युनिकेशन का दो वे है, इसमें एक आरएफ बेस है, एक जीएसएम है। जीएसएम वाला मोबाइल नेटवर्क पे है, वो हमें खासकर ले में 15,000 कंज्यूमर को टारगेट किया है जो हमें जीएसएम स्मार्ट मीटर लगाएंगे। बाकी रूरल एरिया में बहुत सारे ऐसा जगह है जहाँ पे नेटवर्क है ही नहीं, लेकिन वहां पे भी स्मार्ट मीटर हमने लगाना है, लेकिन वहां के लिए हमें रेडियो फ्रिक्वेंसी बेस का एक स्मार्ट मीटर है वो रूरल एरिया में लगना है। Headlines presented by पेट सफा आयुर्वेदिक चूर्ण, पेट सफा।